Let us start some extra questions of trigonometry. So this is an assignment. The first question of this assignment is, express the angular measurement of the angle of regular octagon in degree and radians. First of all, how many sides in a regular octagon are there? There are 8 sides, okay? In octagon, number of sides are 8. And you know what is the total sum of angles in the interior of a polygon? That is n minus 2 into 180 degree. Jaise aapka triangle hai. Triangle mein number of sides kitni hoti hai? 3. Theek hai? Minus 2 into 180 degree. 3 minus 2 kitna hota hai? 1. 1 into 180 degree. यानी कि इसमें आपके पास क्या हो गया, टोटल सम ऑफ एंगल्स 180 डिग्री. ऐसे क्वाड्रिलेटरल का देखो, मैं क्या बोल रही हूँ कि एंगल्स, इंटरनल एंगल्स का जो मेजर है वो क्या बोल रही हूँ मैं आपको, एन माइनस टू इंटू 180 डिग्री होता है. एन माइनस टू इंटू 180 डिग्री, ठीक है. अब अगर आपके पास क्वाड्रिलेटरल होता तो नंबर ऑफ साइड्स कितनी होती, n कितना होता, यहाँ 4 होता. 4 माइनस 2, 2, 2 इंटू 180 डिग्री कितना होता, 360 डिग्री. ओके, तो अब इसमें मेजर ऑफ ईच एंगल कितना हो जाएगा इफ इट इज अ रेगुलर रेगुलर पॉलीगन. ये पॉलीगन नहीं, आप इसको रेगुलर पॉलीगन लीजिए. रेगुलर पॉलीगन मीन्स विच हैज ऑल द साइड्स, मीन्स इक्वल, इक्वल जिसकी साइड्स होती है वो, तो उसमें डिवाइडेड बाय एन कर देंगे हम. अब रेगुलर ऑक्टागन में नंबर ऑफ साइड्स है 8, मेजर ऑफ ईच इंटरनल एंगल विल बी यहां पर 8 माइनस 2 इंटू 180 डिग्री अपॉन नंबर ऑफ साइड्स आर 8, सो 135 डिग्री. अब 135 डिग्री को आपने रेडियन मेजर में कन्वर्ट करना है. कैसे करेंगे, बाय मल्टीप्लाइंग इट विद पाई बाय 180 डिग्री एंड दिस कम्स आउट एज 3 पाई बाय 4. हाँ जी, सेकेंड क्वेश्चन आपके असाइनमेंट का, ये एक्स्ट्रा क्वेश्चन का है कि इफ सेकेंड थीटा इज इक्वल टू रूट 2 एंड दिस थीटा लाइज बिटवीन 3 पाई बाय 2 एंड 2 पाई, व्हाट डज इट मीन, थीटा लाइज इन विच क्वाड्रेंट, दैट लाइज इन, यस, इन विच क्वाड्रेंट, दैट इज फोर्थ क्वाड्रेंट. यू कैन सी इट हियर, दिस इज 3 पाई बाय 2, this is your 3 pi by 2 and this is your 2 pi. So angle lies between 3 pi by 2 to 2 pi. It means it lies in the fourth quadrant. Okay. So fourth quadrant में आपका angle lie कर रहा है और आपको ये value निकालनी है. देखो secant theta की value तो it is already given. Now you are to find out the value of the tan theta, cosec theta, cot theta and cosec theta. So I have I have calculated it. I have found it with the help of this, first of all, Pythagoras theorem. Otherwise, by using the trigonometric identities, आप कर सकते हैं इसको. Secant theta is this, then secant square theta minus 1 is equal to tan square theta होता है, तो you could calculate tan theta from there. But I have applied this Pythagoras theorem. तो सबसे पहले तो आप ये decide कीजिए कि आपका जो theta है, this theta that lies in your fourth quadrant, it means secant theta is positive, that's why it is taken positive. Now we are to find out cos theta. Jab bhi maine bataya tha ki aapko aur ye haan tan theta nikalna hai, cosec theta nikalna hai, pythagoras lagayenge isme, to isme yahan par cos theta and secant theta will be positive in fourth quadrant and remaining functions will be negative. चलिए ठीक है, हमने यहाँ पर secant theta क्या होता है, cos theta का reciprocal means hypotenuse upon base. तो आपका hypotenuse हो गया root 2, base हो गया 1, और उसके बाद आपने Pythagoras apply करके इसमें क्या find out किया है, इसमें आपने find out किया है perpendicular, और उसके बाद आपने tan theta, cot theta and secant theta की values लिखी, लेकिन सारी नेगेटिव लिखी. क्यों? बिकॉज योर थीटा लाइज इन फोर्थ क्वाड्रेंट. फोर्थ क्वाड्रेंट में बाकी सारे ये फंक्शंस आपके नेगेटिव होते हैं, दैट्स व्हाई. टेन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर.
tan theta is equal to perpendicular upon base. ठीक है, तो perpendicular भी आपका 1 आया है यहाँ पर, तो perpendicular upon base यानी minus 1 upon 1. cos theta reciprocal of this. cosec theta is the reciprocal of sin theta, means that is hypotenuse upon perpendicular. Hypotenuse is root 2 and perpendicular is 1. This is 1 actually. Okay, now let us go ahead. अब आपको जो values put करनी है, जो question आपको निकालने के लिए बोला है, इसकी value बोली है. 1 plus tan theta plus cosec theta. Put the values and 1 plus cot theta minus cosec theta. Put the values and get the answer. This is minus 1. ठीक है, this is minus 1. So this is also done. हाँ जी, next जो आपका problem है वो है आपके ये, prove that cos theta plus secant theta can never be equal to 3/2. ये कभी 3/2 के equal नहीं हो सकता. तो हमने मान लिया, हम assume कर लेते हैं कि yes, cos theta plus secant theta वो 3/2 के equal है. अब secant theta means 1/cos theta. ठीक है, take the LCM. LCM लिया हमने यहाँ पर. अब इसके बाद ये आ गया cos square theta plus 1 upon cos theta, cross multiply किया इसको इधर और इसको इधर, तो ये आ गया 2 cos square theta plus 2 is equal to 3 cos theta. तो ये आपके पास एक quadratic बन गई है. This is a quadratic in terms of cos theta. यहां से हम cos theta की value निकालेंगे. ठीक है, cos theta की जब आप value निकालेंगे by using quadratic formula, cos theta. cos theta is equal to minus b plus minus square root of b square minus 4ac upon 2a. क्योंकि आप cos theta निकाल रहे हैं, तो अब cos square theta का coefficient a consider करेंगे, cos theta coefficient minus b आएगा and constant को हम c. Put the values and we are getting here in square root, that is minus 7. तो आपके पास cos theta जो है, देखो complex numbers में आ रहा है. जबकि आपको पता है cos theta की value क्या होती है? हाँ जी, क्या होती है cos theta की value? कहाँ से कहाँ तक होती है? माइनस वन टू वन के बीच में होती है. ये देखिए, cos theta आपको ग्राफ मैंने जब कराया था उसमें बताया था कि cos theta lies between minus one to one. कभी वो इमेजिनरी नंबर तो हो ही नहीं सकता. ठीक है, तो अब इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारे पास ये cos theta की वैल्यू आई है, ये इम्पॉसिबल आई है. इसलिए जो हमने एज्यूम किया है, दैट इज रॉन्ग. वो रॉन्ग है जो हमने एज्यूम किया है. ठीक है, it means whatever we have assumed, that is wrong. It means that is not possible. And the students, question number 4, may I show that the equation cos square theta is equal to p square plus q square upon 2pq is possible only when p is equal to q. देखिए students, इसमें सबसे पहले हमें cos square theta लेना है, तो सबसे पहले हमें जो cos theta की value पता है, हम उसके बारे में बात करते हैं. Whatever we know that cos theta का जो रेंज है फ्रॉम माइनस वन टू वन है, बट दैट वी हैव रिटन. बट हियर इट इज नॉट कॉस थीटा, इट इज कॉस स्क्वायर थीटा. तो जब हम स्क्वायर करेंगे तो पॉजिटिव वैल्यूज रह जाएंगी 0 टू 1, क्योंकि इसका स्क्वायर करेंगे 1 का स्क्वायर 1 होगा, और जो आंसर है वो नेगेटिव वाला डिस्कार्ड हो जाएगा, 0 टू 1 हो जाएगा. तो cos square theta less than equal to 1 आ गया. Now put the value of the cos square theta. What is that? P square plus Q square upon 2PQ. आप इस 2PQ को इधर शिफ्ट कर दीजिए. ठीक है, तो ये क्या हो गया आपके पास, p square plus q square less than equal to 2PQ हो गया. ठीक है, अब इसके बाद आप ये 2PQ को आप इधर ले आइए, तो minus 2PQ हो गया ये. ठीक है, तो अब इसके बाद आपने ये देखा कि ये तो formula a minus b whole square का बन रहा है. This is p square plus q square minus 2PQ का मतलब p minus q whole square. ठीक है, अब ये आ गया आपके पास p minus q whole square less than equal to 0. लेकिन हम जानते हैं कि whole square जो होता है वो कभी less than नहीं हो सकता. इसने बोला या तो less than है या equal to 0 है, या तो less than 0 या फिर equal to 0. तो हम बोलते हैं कि भाई square जो है वो less than 0 तो हो नहीं सकता है. इसका मतलब सिर्फ क्या हो सकता है, वो equal to 0 हो सकता है. क्यों? Because squares are always positive होते हैं या equal to 0 होते हैं वो. ठीक है, तो हमने इक्वल टू जीरो को मान लिया, दूसरे को डिस्कार्ड कर दिया. तो स्क्वायर हटाया, p माइनस q इज इक्वल टू जीरो, तो p इज इक्वल टू जीरो आ गया, और हमें यही प्रूव करना था. ठीक है, तो दिस इज प्रूव्ड.
हाँ जी स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 5 भी बिल्कुल ऐसा ही है. प्रूव दैट a plus b होल स्क्वायर इज इक्वल टू 4ab sin स्क्वायर थीटा इज पॉसिबल ओनली व्हेन a इज इक्वल टू b. ये भी बिल्कुल ऐसा है. यहाँ पर हिंट हमें मिल रहा है sin स्क्वायर थीटा. तो sin स्क्वायर थीटा की रेंज ले लेते हैं यहाँ पर हम. तो sin स्क्वायर थीटा की रेंज ये लिया हमने यहाँ पर, ठीक है. तो sin थीटा की रेंज जो होती है वो होती है -1 to 1. अब इसमें स्क्वायर चाहिए आपको, ठीक है. तो साइन स्क्वायर थीटा कर लीजिए, जैसे अभी पिछले क्वेश्चन में वी हैव डन के कॉस स्क्वायर. अगर स्क्वायर वी विल टेक तो नेगेटिव विल बी डिस्कार्डेड. तो कॉस स्क्वायर थीटा इज लेस देन इक्वल टू 1. सिमिलरली हियर साइन स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू लेस देन इक्वल टू 1, क्योंकि आपने जब स्क्वायर किया इसका साइन स्क्वायर थीटा तो ये भी 1 स्क्वायर हो गया. और इधर पॉजिटिव नेगेटिव विल बी डिस्कार्डेड, ओनली पॉजिटिव विल रिमेन. तो 0 टू 1 आ जाता है ये साइन स्क्वायर थीटा. अच्छा, अब यहां से आप साइन स्क्वायर थीटा निकालिए. तो यहाँ पर ये आपके पास ये एक्सप्रेशन है, यहाँ से आपने साइन स्क्वायर थीटा कैलकुलेट किया, ये आया आपके पास. While in last question cos square theta was directly given to you, but in this question we have it is not directly given. We have calculated it how it is. It is equal to a plus b whole square upon 4ab. Okay, put the value of sin square theta here in this expression. So now take this 4ab to this side, and then after this, what to do? Take it to the your left hand side. This 4ab idhar chala gaya aapka. And after that, this is 2ab and this is 4ab. When it will shift to this side, it is -2ab. So this is a square plus b square minus 2ab. That is equal to a minus b whole square, which is less than equal to 0. As I discussed in the previous question also, that whenever the square is less than equal to 0, then what would we say? Okay, square can't be less than 0. Yes, it can be equal to 0. Okay, so it can be equal to 0. So a minus b whole square equal to 0. Negative values को discard कर दिया हमने. तो यहाँ से a minus b equal to 0 आ गया, तो a is equal to b आ गया. So given condition now it is possible, means whatever we were asked to prove, that is now done. In this question, if you have been given that a b c d is a cyclic quadrilateral, then you are to prove that cos a plus cos b plus cos c plus cos d is equal to 0. What does it mean के A B C D is a cyclic quadrilateral? कब होता है? Cyclic quadrilateral के opposite angles का sum 180 degree होता है. They are supplementary to each other. ठीक है? Supplementary means their sum is 180 degree opposite angles. ठीक है? अब आपका इस अगर ये suppose कीजिए, अगर आपके पास ये एक quadrilateral है जो कि cyclic है, ठीक है, ये है आपके पास, ये सपोज करो ये है ए और ये है आपके पास बी, ठीक है, ये सी. तो इसके जो अपोजिट एंगल्स हैं वो कौन कौन से हैं? ए एंड सी अपोजिट हैं, इनका सम 180 डिग्री होगा. इधर बी एंड डी अपोजिट हैं, इनका सम भी 180 डिग्री होगा. तो दैट्स व्हाट आई हैव रिटन. एंगल ए प्लस सी इज इक्वल टू 180 डिग्री, एंगल बी प्लस डी is equal to 180 degree. So A can be written as 180 minus angle C and B can be written as 180 minus angle D. ठीक है, B यहाँ से 180 minus दिया गया. अब आपके पास क्या है, आपको इसकी वैल्यू निकालनी है, cos A cos B cos C plus cos D. तो आपने क्या किया, A and B की जगह ये पुट कर दिया, एंगल A की जगह 180 minus C, एंगल B की जगह 180 minus D, and remaining two I have written as it is. Because 180 degree means 180 degree का मतलब क्या होता है, pi. So cos of pi minus c. अब आपको पता होना चाहिए कि pi जब भी है function will remain as it is cos c. But 180 minus c means you are coming in which quadrant. ये आपको decide करना है कि 180 में से c minus किया तो आप कहाँ पर है. देखो 180 का मतलब आप यहाँ पर है, यहाँ पर है. उसमें से minus करते हैं आप, you are going back. So which in which quadrant you are coming? You are coming in the second quadrant. In second quadrant, cos is negative, so minus आ गया. Similarly, it will happen here in this case also. So this is 180 minus d है. So 180 means pi है. Pi में function will remain as it is cos and this d, but you are coming in the second quadrant, so minus cos d. So both of these cos d will be cancelled with minus cos d and cos c will be cancelled with minus cos c. So it will be equal to your zero. And the question number 7 है आपका. Prove that 10 degree cos 20 degree and 50 degree
कॉसेक 70 डिग्री, सेकेंट 80 डिग्री, साइन 80 डिग्री इज इक्वल टू 1। ये क्वेश्चन स्टूडेंट्स आपका आपका जो आपने 10th क्लास में किया है बिल्कुल वैसा है। इसके लिए हम कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स जो हैं वो वाले फंक्शंस को विल कीप टुगेदर। जैसे ये 10 10 है, 10 कॉम्प्लीमेंट्री इसका मींस जिसका सम इसके साथ मिलके 90 डिग्री बन रहा है वो है आपका ये 80 और 80। सो वी हैव टेकन दीज टू टुगेदर। ठीक है, ये 10 10 के पास ये सेकंड 80 और साइन 80 ले आए हम। उसके बाद 20 का कॉम्प्लीमेंट्री 70 है तो 20 के साथ 70 आ गया और 40 और 50 ये कॉम्प्लीमेंट्री है। आप इसको ना भी करें चेंज, इसको एज इट इज रहने दीजिए, 10 10 डिग्री रहने दीजिए, कोई बात नहीं। सीकेंट 80 का मतलब होता है 1 अपॉन कॉस 80, तो ये साइन 80 अपॉन कॉस 80 10 80 हो गया। तो आपके पास ये 10 10 डिग्री है, फिर आपने इन दोनों को मिला के 10 80 डिग्री बना लिया, फिर ये कॉस 20 एंड दिस इज योर कॉसेक 70 डिग्री और ये 10 40 10 50 डिग्री हो गया। ठीक है, अब ये कॉस 20 है और ये कॉसेक 70 को आपने 1 अपॉन साइन 70 लिख लिया। ठीक, अब इसके बाद साइन का कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन क्या होता है, कॉस। तो कॉस 90 माइनस दिस 70, ऐसे इन दोनों में से एक को चेंज करो। 10 का कॉम्प्लीमेंट्री होता है कॉट 90 माइनस ये 50 डिग्री, ऐसे ही आप इन दोनों में से एक को चेंज करो। इसको चेंज किया, tan का कॉम्प्लीमेंट्री cot फंक्शन 90 माइनस दिस 80, सो व्हेन यू विल सिंपलीफाई दिस इज tan 10 डिग्री, दिस इज cot 10, tan 10 डिग्री cot 10 का मतलब 1 अपॉन 10 डिग्री कैंसिल, ये भी आपका कैंसिल, tan 40 डिग्री और ये cot 40 यानी 1 अपॉन 10 40 डिग्री ये भी कैंसिल, सो ऑल दीज आर कैंसिल एंड यू आर लेफ्ट हियर विद ओनली 1। ठीक है जी, अब इसके बाद आ जाइए आप क्वेश्चन नंबर आपका है नेक्स्ट 8, दिस इज योर क्वेश्चन नंबर 8 नाउ। लेट अस सी व्हाट इज दिस क्वेश्चन नंबर 8। व्हाट 1 प्लस कॉट अल्फा माइनस सीकेंट ऑफ अल्फा प्लस पाई बाय 2 प्लस 1 प्लस कॉट अल्फा प्लस सीकेंट ऑफ अल्फा प्लस पाई बाय 2 is equal to 2 cot alpha prove करना इस question में आपने। ठीक है, तो आपने left hand side लिया, इसमें left hand side में देखो ये pi by 2 है, pi by 2 जब भी होता है we can change the function, इसका complementary function लिखते हैं, secant का complementary function क्या हो जाएगा cos से, लेकिन pi by 2 plus alpha अगर आप करते हैं then in which quadrant you are, देखो pi by 2 ये है आपके पास, यहाँ पर pi by 2 है, ये पाई बाय टू आपका यहाँ पर, उसमें आपने प्लस अल्फा किया देन यू आर कमिंग इन दिस सेकंड क्वाड्रेंट एंड इन दिस सेकंड क्वाड्रेंट यू आर ओनली साइन एंड इट्स रेसिप्रोकल कॉसेक आर पॉजिटिव, तो ये सेकंड तो नेगेटिव हो गया, तो आपका यहाँ पर नेगेटिव आया, उस नेगेटिव और ये वाला नेगेटिव क्वेश्चन का ये दोनों मिलके हो गए पॉजिटिव। ठीक है, तो यहाँ पर सीकेंट से कोसेकेंट क्यों बना समझ आया, बिकॉज यहाँ पर पाई बाय टू था इस वजह से, तो कोसेक अल्फा बिकॉज इट्स कमिंग इन द सेकंड क्वाड्रेंट सो साइन इज चेंज, लाइकवाइज हियर सेम यहाँ पर भी ऐसे करना है, पाई बाय टू है तो सीकेंट का कोसेकेंट हो गया क्योंकि पाई बाय टू प्लस अल्फा इज कमिंग इन द सेकंड क्वाड्रेंट इट्स नेगेटिव। तो यहाँ पर अगर आप इसको अब ए मान लेते हैं और इसको बी, 1 प्लस कॉट अल्फा को ए एंड यू अज्यूम दैट कोसेक अल्फा इज बी, देन दिस इज ए प्लस बी एंड दिस इज ए माइनस बी, so a square minus b square identity will be applied here, so now you will open this 1 plus cot alpha whole square is 1 square plus cot square alpha plus 2 cot alpha and this is minus cosec square alpha and we know that 1 plus cot square alpha is equal to cosec square alpha hota hai, so this cosec square alpha will be cancelled by this, so you are left with 2 cot alpha, so now this is now your proof that's equal to your right hand side। हाँ जी स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यू आर टू इवेल्युएट द वैल्यू ऑफ साइन 7 पाई बाय 12 कॉस पाई बाय 4 माइनस कॉस 7 पाई बाय 12 साइन पाई बाय 4। अगर 7 पाई बाय 12 को आप ए ले लेते हैं एंड इफ यू कंसीडर पाई बाय 4 एज बी, तो आपके पास साइन ए कॉस बी हो गया माइनस कॉस ए साइन बी, व्हाट इज दिस साइन ए माइनस बी, साइन ए माइनस बी, तो 7 पाई बाय 12 माइनस पाई बाय 4, ए इज बिकॉज वी हैव कंसीडर्ड ए 7 पाई बाय 12 and b is pi by 4. If you take the LCM, it will be like this 7 4 pi by 12
and it is cancelled. Sine pi by 3 means root 3 by 2 is your answer. Okay. Now next question. This is very, very important. Next one, because this question, this type of question comes, it is used in your 12th class also. So what is this? Let us look here. This is cos 17 plus sin 17 divided by cos 17 minus sin 17. आपको इसको evaluate करना है. इसके लिए पहचान क्या है कि ऊपर भी cos and sin में एक आपके पास linear same angles हैं और बस नीचे भी same है. But the difference is of only sin. यहाँ positive sign है, यहाँ पर negative sign. ठीक है. तो आपके पास ऐसा कभी भी है तो आपने cos से divide कर देना है. cos 17. और एक चीज और है कि angle is same. तो आपने cos 17 से डिवाइड कर देना पूरे को. अब जैसे ही आपने cos 17 से इसको डिवाइड किया 1 बन गया, इसको cos 17 से डिवाइड किया 10 17 बन गया, यहाँ 1 बन जाएगा, यहाँ 10 17 बन गया. अच्छा, अब इस 1 को, this one can be written as tan 45 degree and here I suppose that here it is 1. अगर हम यहाँ पर इसको सपोज कर लेते हैं मल्टीप्लाई, देखो मल्टीप्लाई तो हम मान ही सकते हैं ना, कहीं भी मान सकते हैं. एनी नंबर रिटर्न फोर 3 लिखा है तो 3 हम उसको लिख सकते हैं 1 × 3. ऐसे यहाँ पर जो डिनोमिनेटर में ये वाले 1 को, अब इसमें ध्यान रखना है कि आपने तो आपके पास 1 है, ये वाला 1 है. इसको तो आपने 10 45 डिग्री लिखा, लेकिन इस वाले 1 को मत लिखना, इसको एज इट इज रहने देना. यहाँ 1 से मल्टीप्लाई करके इसको 10 45 डिग्री लिखा, तो यू गेट 10 a प्लस 10 b अपॉन 1 माइनस 10 a 10 b. और वो क्या होता है आपका 10 a प्लस b का फॉर्मूला, क्योंकि ऊपर प्लस है. तो 10 a प्लस b, a कितना है 45 डिग्री एंड b कितना है आपके पास 17 डिग्री, तो दोनों को ऐड किया तो 10 62 डिग्री आ गया. ठीक है. अब इसके बाद इसको इवेल्युएट करने के लिए बोला है हमें 10 66 डिग्री एंड 10 69 प्लस 10 69 डिग्री अपॉन 1 माइनस 10 66 डिग्री एंड दिस इज 10 69 डिग्री. तो ये कौन से फॉर्मूले से मैच कर रहा है? 10 a प्लस 10 b अपॉन 1 माइनस 10 a 10 b. तो वो किसका फॉर्मूला होता है? 10 a, क्योंकि न्यूमरेटर में प्लस है इसलिए प्लस b. 10 a प्लस b यानी 10 135 डिग्री. 135 डिग्री, 10 135. इधर यू कैन राइट इट एज 10 90 प्लस 45 डिग्री और यू कैन राइट इट एज 10 180 डिग्री माइनस 45 डिग्री. ठीक है. तो ये हो गया 10 180 माइनस 45, 10 पाई माइनस पाई बाय 4, 10 पाई. पाई बोला ना हमने, पाई 180 डिग्री पाई. तो फंक्शन विल रिमेन एज इट इज, फंक्शन विल रिमेन एज इट इज, 10 का 10 ही रहेगा. लेकिन 180 माइनस 45 मींस यू आर कमिंग इन द सेकंड क्वाड्रेंट एंड इन द सेकंड क्वाड्रेंट योर टैन इज नेगेटिव. तो यहां पर माइनस 10 ये वाला 45 डिग्री लग गया. एंड व्हाट इज द वैल्यू ऑफ टैन 45 डिग्री? दैट इज 1. तो माइनस 1 याद रखना, टैन 135 डिग्री की वैल्यू माइनस 1 होती है. तो इसके साथ ही आपका ये वाला क्वेश्चन भी इट्स डन. हां जी, क्वेश्चन नंबर 12. इसमें दिया है प्रूफ दैट tan 50 डिग्री इज इक्वल टू tan 40 डिग्री प्लस 2 टाइम्स tan ऑफ 10 डिग्री. ठीक है, दिस इज टू बी प्रूव्ड. अब इसमें देखिए, हमने लेफ्ट हैंड साइड लिया दिस 50, यहाँ पर क्या दिख रहा है 40 एंड 10, विच इज द सम ऑफ दिस 50. दैट्स व्हाई आई हैव टेकन दिस tan 50 एंड स्प्लिटेड दिस tan 50 एज 40 प्लस 10. सो दिस इज tan a प्लस b. व्हाट इज द आइडेंटिटी फॉर tan a प्लस b? tan a प्लस tan b upon 1 minus tan a tan b. Okay, this will shift to this side and will be multiplied with tan 50 degree. Tan 50 degree into 1 is tan 50 degree. Tan 50 degree into this is tan 50, tan 40 into tan 10 degree. अब आपको ये 50 and 40 complementary angles दिख रहे हैं ना ये, तो हम इनमें से एक को चेंज करेंगे. Whenever you find any two complementary angles, then change one function by writing it as 90 minus theta. So tan 50 डिग्री कैन बी रिटर्न एज cot, tan का कॉम्प्लीमेंट्री क्या होता है cot 90 माइनस दिस 50 डिग्री. ओके, सो नाउ दिस इज रिमेनिंग विल बी रिटर्न एज इट इज. ओके, cot 90 माइनस थीटा इज दिस cot 90, दिस 90 माइनस 50, दिस इज 40 डिग्री. दोनों एंगल सेम हो गए अब आपके. ठीक है,
अब आपने क्या करना है, cot 40 कैन बी रिटन एज 1 अपॉन tan 40, तो 1 अपॉन tan 40 और ये tan 40 कैंसिल होके 1 हो गया। अदरवाइज वैसे भी याद रखिए tan theta into cot theta 1 होता है, ठीक है। अब उसके बाद ये tan 10 degree is equal to tan 40 plus tan 10 degree, okay? When this tan 10 degree negative this will shift to this side, तो ये plus हो जाएगा, plus tan 10 degree plus tan 10 degree means 2 times tan 10 degree, so this is your done. हाँ जी, 13 question में there are different parts. पहला है आपके पास कि सबसे पहले ये ध्यान रखना है कि you ABC are the vertices of the triangle ABC. इसने बोला है कि show that in any triangle ABC. ध्यान रखिए ये ABC triangle के बारे में बात कर रहा है, जिसमें आपको prove करना है tan B plus C by 2 is equal to cot A by 2. And you have to prove that tan A plus B minus C by 2 is equal to cot of C. ये prove करना है, cot of C है यहाँ पर. चलिए पहले first part हम करते हैं, tan B plus C by 2 is equal to cot A by 2. So we have taken this left hand side tan B plus C by 2. How it can be written as this? हमने इसको यहाँ पर चेंज किया, देखिए A plus B plus C 180 degree होता है कि नहीं? होता है ना 180 degree, क्योंकि ये एक triangle है. अब इसके बाद हमने लिया B plus C, यहाँ से B plus C लिया तो ये A इधर shift हो गया, it is shifted to this side. अब आपने half कर दिया पूरे का, तो B plus C by 2 हो गया, 180 का half 90 हो गया, minus ये जो A इधर लेके गया थे इसका भी half हो गया. तो अब आपने B plus C by 2 की जगह क्या लिखा, 90 minus A by 2. That's what I have written here. This is equal to tan 90 minus A by 2. समझ आया है? ये B plus C by 2 की जगह क्या आया हमारे पास, 90 minus A by 2. Tan 90 minus theta क्या होता है, cot theta. That's done. Cot theta. Theta is now A by 2. So this is your proof. अच्छा, अब इसका जो सेकेंड पार्ट है वो देखिए, सेकेंड पार्ट में क्या करना है कि यू आर टू प्रूव दैट tan a plus b minus c is equal to cot c, ये प्रूव करना है. तो आपने लेफ्ट हैंड साइड लिया a plus b minus c by 2, तो इसको ऐसे लिखिए a plus b by 2 minus this c by 2, अलग अलग कर लिया. अब आपको पता है a plus b plus c is equal to 180 degree है, क्योंकि abc is a triangle given to you. तो a plus b इधर रहा और सी इट इज शिफ्टेड टू दिस साइड, फिर अपॉन टू कर लो, इधर 180 का डिवाइडेड बाय 2 इज 90 एंड सी बाय 2 जो आप इधर शिफ्ट किए हैं सी को, दैट विल आल्सो हैपन सी बाय 2. तो आप ए प्लस बी बाय 2 दैट कैन बी रिप्लेस बाय 90 माइनस सी बाय 2, दिस इज 90 माइनस सी बाय 2 एंड दिस माइनस सी बाय 2 इज ऑलरेडी रिटन, सो दिस इज माइनस सी बाय 2, माइनस सी बाय 2 मीन्स माइनस 2 टाइम्स सी बाय 2, सो दिस इज 90 माइनस सी. So tan 90 minus theta is cot theta. Tan 90 minus theta is cot theta. So हमारे पास अब theta कितना है, c है. So this is also done. And the students question number 14, यहाँ पर दो parts लिए हमने proof करने के लिए. ये part है आपका. Root 3 cos 23 degree minus sin 23 degree is equal to 2 times cos 53 degree. You have to prove this. हमने क्या किया है, ये 2 को इधर शिफ्ट कर दिया पहले इसके अपॉन में. कभी भी आपको साइन और कॉस में इस तरीके से साइन और कॉस ट्रायंगल यहाँ पर ये सेम दिखाई दे रहा है, ठीक है, तो ये दिस इज अ स्पेशल टाइप. अगर क्योंकि इनके जो कोफिशिएंट्स है ना, ये कोफिशिएंट्स ये वाला, इनका स्क्वायर कीजिए और इनको एड कीजिए, इफ इट कम्स आउट इक्वल टू 1 देन दिस इज अ स्पेशल टाइप, ओके. तो ये आपकी कब है, ये ध्यान रखना है, जब भी आपके पास साइन एंड कॉस में कोई इक्वेशन दिया हुआ है, कोई एक्सप्रेशन दिया हुआ है, कोई भी साइन एंड कॉस में एक्सप्रेशन है, आपको इनके थीटा सेम दिख रहे हैं, ठीक है, देन यू आर टू डू इट लाइक दिस. अब इसमें क्या करना होता है, इसके बाद आपने सबसे पहले आपने ये चेक किया कि ये कौन सा टाइप है, हमने ये क्लियर कर लिया क्योंकि कोफिशिएंट्स जो साइन और कॉस के थे उनका स्क्वायर करके एडिशन करके 1 आ रहा है. तो इस टाइप में आप इसको दो आइडेंटिटीज में कन्वर्ट कर सकते हैं. अब हमें कॉस 53 के इक्वल प्रूव करना है ना, कॉस 53 के इक्वल करना है, तो हम कॉस की आइडेंटिटी लगाएंगे, कॉस ए कॉस बी माइनस साइन ए साइन बी, यानी कि मुझे ये कॉस ए लिखना है इसको. रूट थ्री बाय टू को क्या लिखना है, कॉस ए, तो आपने कॉस ए ले लिया, रूट थ्री बाय टू कॉस ए, पाइथागोरस लगाओगे इसमें आप,
तो आपको अपने आप जब कैलकुलेट करोगे इसमें तो ये वन आ जाएगा परपेंडिकुलर, तो साइन ए वन बाय टू अपने आप ये ऑटोमेटिकली ऐसा होगा कि यहाँ पर ये अपने आप ये साइन ए बन जाएगा। तो आपने लिया ये कॉस है तो ऑटोमेटिकली ये साइन ए आ गया आपके पास, है ना। तो आपने इसको कैसे लिखा फिर, रूट थ्री बाय टू 23 डिग्री माइनस वन बाय टू साइन 23 डिग्री को आपने लिखा, इसको कॉस ए लिख लिया, ये कॉस 23 डिग्री, फिर ये माइनस, फिर ये 1 बाय 2 की जगह हमने साइन ए लिखा और ये माइनस साइन ए, साइन बी की आइडेंटिटी क्या होती है, कॉस ए प्लस बी होती है। तो कॉस ए प्लस बी, बी कितना 23 डिग्री, तो कॉस 23 डिग्री प्लस ए। अब ये ए कहाँ से डिसाइड करेंगे, ये देखिए यहाँ पर कॉस ए, कॉस ए रूट थ्री बाई टू कितने डिग्री पर होता है, कॉस रूट थ्री बाई टू पता है हमें 30 डिग्री पर होता है, तो यहाँ पर आपने 30 डिग्री पुट कर लिया, ठीक है। तो ये आपके पास cos 53 डिग्री आ गया, hence it is true, okay।